बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मसा अल खैर। वेलकम टू चिट चैट विद फारिया। जी व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। व्यूवर्स, पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आपको कराची के ऊपर जो मैंने वीडियोस बनाई वो आपको बेहद पसंद आई। इंशाल्लाह मेरी आने वाली वीडियोस में मैं इसी तरह की और भी पाकिस्तान के शहरों की इमारतों के बारे में आपके साथ शेयर करूँगी। सो व्यूवर्स, आज हम किस पे बात करेंगे? आज हम बात करेंगे कराची और बारिश। जी हाँ व्यूवर्स, हम कराची और बारिश पे बात करेंगे। वैसे तो बारिश अल्लाह मियाँ की रहमत है और इसको हम लोग दुआएं मांगते हैं कि अल्लाह हमारे शहर में, हमारे मुल्क में बारिश दे और हमारी खुशनसीबी अल्लाह ताला हमें अपनी इस रहमत से नवाजता है। लेकिन एक छोटा सा डार्क साइड है। कराची में देखिए पिछले कई सालों से बारिश हो रही है, लेकिन हर साल ये बारिश हमारे लिए ज़हमत बन जाती है। क्यों ज़हमत बन जाती है कि हम फिर मोरत इल्ज़ाम हुकूमत पे या बलदियाती अदारों पे डालना शुरू कर देते हैं। ये एक अलग ही बहस आपकी चल निकलती है। लेकिन व्यूवर्स, इसमें हमारी भी बहुत बड़ी गलती है। तो आइए आज मैं आपको उस गलती से रोशनास कराती हूँ कि हम क्या गलती कर रहे हैं, क्यों हमारा शहर इतना गंदा हो रहा है, जिसकी वजह से हमारे शहर में ये बारिश जो है हम इंजॉय नहीं कर पा रहे। तो व्यूवर्स, मसला ये है कि हम जो है जो ये पॉलीथीन बैग्स होते हैं, जो हम ग्रॉसरी शॉप पे जाके ग्रॉसरी शॉपिंग करते हैं और इन पॉलीथीन बैग्स में हम जो सामान अपना लेके आते हैं, यही शॉपिंग बैग्स जाके जब नालों में फेंके जाते हैं या वहाँ चले जाते हैं किसी भी तरीके से, तो वो नालों को बंद करना शुरू कर देते हैं, उसको जैम करना शुरू कर देते हैं। और पूरा साल जब ये सिलसिला चलता रहता है और जब बारिश का मौसम आता है और इसकी प्रॉपर सफाई नहीं होती है, क्योंकि एक तो हमारा तरीक़ाकार ये है कि हम जो हैं सिर्फ अपनी ज़ात या अपनी फैमिली या अपने घर को साफ़ रखने की कोशिश करते हैं। हम कभी अपने महल्ले को, अपनी गलियों को, अपने शहर को, अपने मुल्क को साफ़ रखने की बात नहीं करते। हमें जहाँ मौका मिलता है हम वहाँ उठा के कूड़ा करकट इस तरह डाल देते हैं। तो व्यूअर्स, ये है हमारी वो गलतियाँ। अगर हम इन शॉपिंग बैग्स का, स्पेशली ये शॉपिंग बैग्स जो है वो, और जो ये हम बॉल पेन यूज़ करते हैं प्लास्टिक के, तो आप यकीन जाने इसकी वजह से ही ये सारी नाले आपके जैम होने लगते हैं और जिनकी वजह कर आपके गटर उबल आते हैं। जब बारिश होती है, बारिश का पानी जब नालों में जाता है और वो जब वो ओवरफ्लोडिंग हो जाता है जाम होने की वजह से, तो कितने ऐसे लोग हैं कि जिनके घरों में ये गटर के पानी चले जाते हैं, उनके कीमती सामान ख़राब हो जाते हैं, वहाँ रहना, बीमारियां फूटने का अंदेशा हो जाता है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो इनकी वजह से ये बारिश जो हमारे लिए रहमत अल्लाह ने बनाई है वो ज़हमत बन जाती है। तो व्यूवर्स, तो हमें सबसे पहले अपनी गलतियों को सुधारना चाहिए। हमें बायकॉट करना चाहिए प्लास्टिक के बॉल पेन का और ये जो आपके शॉपिंग बैग्स हैं इनका बिल्कुल कम्प्लीटली। आप घर में थैले का जो है एक बना लीजिए, एक थैला बना लीजिए शॉपिंग बैग के लिए अपने, कि वो लेके आप जाइए और जाके उसमें अपना सामान लेके आइए। नहीं तो या तो ये कानून होना चाहिए कि जब भी कोई दुकानदार आपको प्लास्टिक की थैली में दे तो आप खुद मना कर दें, कह दें कि या तो आप कागज़ के इसमें लपेट के दें या कागज़ का जो लिफाफा होता है उसमें दे दें। अदरवाइज़ नहीं है तो बेहतर सूरत ये होती है कि आप अपना शॉपिंग बैग कपड़े का खुद लेके जाइए, ताकि हम इससे जो मुसीबत से अपनी जान छुड़ा सकें। क्योंकि प्लास्टिक रिसाइकल नहीं होती है, जब वो रिसाइकल नहीं होती तो वो आपके तमाम जगहों को ब्लॉक करती है। तो मेरा आपसे यही मशवरा है कि हम अपने आप से पहले अपनी गलती को सुधारें। बाकी चीज़ें इंशाअल्लाह ताला आगे हुकूमत और जो भी बलदियाती इदारे हैं वो भी इसको बेहतर तौर पे हैंडल कर सकेंगे। तो हम सबको मिलके ये एक काम करना है ताकि हम अपने शहर को साफ़ कर सकें और इस बारिश को एंजॉय कर सकें जो अल्लाह की रहमत है। तो व्यूवर्स, अब आते हैं मज़े की बात, और वो मज़े की बात यह है कि बारिश में लुत्फ़ कैसे हों भाई। तो उसका सबसे बेहतरीन लुत्फ़ ये है कि अगर बारिश हो रही है तो साथ में आप पकौड़े और गरम गरम चाय बना लें। आप यकीन जाने बरसात का ये सबसे बेहतरीन
डिश है और ये सबसे अच्छा है बारिश में लुत्फ़अंदोज़ होने का तरीका। दूसरा ये है कि बारिश में और कौन-कौन से खाने खाए जा सकते हैं, तो उसमें आप खिचड़ी खा सकते हैं, आलू के भरता बना लें, प्याज का कूचा बना लें और उसमें आप क्या कहते हैं कढ़ी बना लीजिए। कढ़ी बहुत मज़े की होती है बारिश में खाने के लिए। चावल और कढ़ी का सालन आप कर लें। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे हम अपने आप को एंजॉय कर सकते हैं। बारिश में आप जो है आप जो है अपना और अपने लव्ड वंस का ज़रूर ख़्याल रखिए, क्योंकि देखिए बिजली के करंट्स आ रहे होते हैं, तो गीले हाथों से आप करंट्स को ना बिजली के बटन्स को ना छुएं। ये बहुत छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिसका हमें ख़्याल रखना चाहिए। रबड़ की चप्पल पहन के बाहर निकलें, क्योंकि रबड़ में जो है वो करंट नहीं आता है। इसी तरह आप पोल्स के करीब से ना गुज़रें, किसी बड़े दरख्त या किसी बिलबोर्ड के सामने से ना गुज़रें, क्योंकि बारिश में जब हवाएँ चलती हैं तो ये सब उखड़ने के डर होते हैं। तो ये बहुत छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिनको आप एहतियात भी करें। देखिए एहतियात के साथ मज़े का दुबाले के लिए आप पकौड़े और चाय लीजिए और अपने शहर को साफ़ करने के लिए प्लास्टिक के बैग्स और प्लास्टिक के पेन का बायकॉट कीजिए। इसी के साथ मैं अपनी वीडियो का इख्तिताम करती हूँ। मेरी इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको मिल सके। अपने दोस्तों और जानने वालों को मेरी वीडियो को शेयर कीजिए। माअस्सलाम।